वापी से जौनपुर पहुंची ट्रेन जिसमें महिला ने एक बच्ची को जन्म दिया है। ट्रेन में डिलीवरी की सूचना मिलते ही जिला महिला अस्पताल के सीएमएस ने अपनी कोविड-19 की टीम को भंडारी रेलवे स्टेशन पर भेजकर महिला का प्राथमिक उपचार करवाया गया है। उसके बाद एम्बुलेंस से जिला महिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिसको कोविड-19 के वार्ड में भर्ती करवाया गया है। हॉस्पिटल में महिला डॉक्टर ने महिला और बच्ची को पूरी तरह स्वस्थ होने की पुष्टि की है। महिला और बच्ची का कोविड-19 टेस्ट की जांच के लिए सैंपल भी भेज दिया गया है, जिसकी रिपोर्ट 2 दिन बाद आ जाएगी।